कैसे हो दोस्तों। तो आज हमने जो है विंडो एसी से जो है ठंडा पानी किया है। हमने जो है विंडो एसी की कूलिंग कोल जो है अपने टैंक में डालकर जो है ठंडा पानी किया है। और ये एसी जो है नेपोलियन का है, 2 टन का ये अपना जो है एसी है। और भाई आज हम जो है एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं आप लोगों के सामने। और आप लोग भी जो है कर सकते हैं, जो भी भाई मेरे एसी वाले हैं। तो भाई देखना है ये एक्सपेरिमेंट सक्सेस होता है या नहीं। तो भाई टैंक के लिए जो हमने कुछ सीट मंगाई है, ये वाली हम जो है ये इस टैंक के ऊपर जो है, जो पानी का टैंक है, इसके चारों तरफ हम लोग जो है लगा देंगे। और भाई फिर जो है ज़्यादा हीट बाहर नहीं आएगी, क्योंकि ये जो है 6 mm मोटी है सीट। तो भाई ये हम जो है सीट अब काटने वाले हैं। तो भाई इसका जो है एम्पियर 5.1 आ रहा है। तो भाई ये जो है एकदम नॉर्मल है। भाई इतनी धूप में इतना एम्पियर आना जो है अपना जो है नॉर्मल बात है। तो भाई ये जो है एक विंडो एसी है। और भाई इसकी कूलिंग कोल जो है हमने इस टैंक के अंदर घेर दी है। और भाई हमने ये देखो सीट लगा दी है। हमने इसको जो है धूप से पूरा कर दिया है कवर, बिल्कुल 0 हमने जो है इसकी जो है हीटिंग रोक दी है। और भाई इसका रिजल्ट देखते हैं क्या आता है, क्योंकि भाई गर्मी इतनी हो रही है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही है। तो वो भाई हमने इसका पानी करते हैं टेस्ट। तो गाइस बहुत ही ठंडा पानी हो गया इसका। तो भाई हमारा एक्सपेरिमेंट जो है एकदम सक्सेसफुल हुआ। मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं भाई इतना जो है एक्सपेरिमेंट कर दूंगा, वो सक्सेस होगा। तो भाई जो भाई मेरे लोग नए हैं मेरी वीडियो पर जो है चैनल को सब्सक्राइब करें और भाई वीडियो को लाइक करें और भाई ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं आपका भाई जय खान।